दोस्तों, ये जो वीडियो आप देख रहे हैं ये असल में जापान में लाइव स्ट्रीम करती हुई एक लड़की की है और उस दौरान उसके मोबाइल पर एक मैसेज रिसीव होता है जिसपे भूकंप आने का अलर्ट लिखा रहता है और वो तुरंत बाहर निकल जाती हैं। उसके जाने के बाद कितना जोर का भूकंप आता है ये आप इस वीडियो में देख ही सकते हैं। दरअसल इस अलर्ट सिस्टम को EWS कहते हैं, जिसका फुल फॉर्म है अर्थक्वेक अर्ली वार्निंग सिस्टम। ये सिस्टम एआई और बिग डेटा को एक साथ में एनालाइज करके प्लेट मूवमेंट को डिटेक्ट किया जाता है और फिर उस डेटा को मैसेज के जरिए सेंड किया जाता है। ये तो सभी को पता है कि जापान एक एक्टिव सिस्मिक एरिया में मौजूद है, लेकिन उसके बावजूद जापान की इस हाई टेक टेक्नोलॉजी के मदद से हर साल वहाँ के लाखों लोग सेफ रह पाते हैं।